दोस्तों, कहा जाता है कि कभी कभी कुछ पाने के लिए बहुत कुछ खोना पड़ता है। बिहार के समस्तीपुर में जो माहौल बनता दिख रहा है, इसका किसी ने तस्वीर भी नहीं किया था। वहां कार्रवाइयां शुरू हो चुकी है और कई घरों और दुकानों पर बुलडोजर चलने की खबरें सामने आ रही है। लोग अपने टूटते हुए मकान देखकर रो रहे हैं, कुछ शदीद परेशानी में है और कहा जा रहा है कि सिर्फ 10,000 के बदले पूरा घर और दुकानों को ढा दिया गया, जिसने लोगों के दिलों में खौफ और सदमे की लहर दौड़ा दी है। बिहार में ऐसा माहौल बन जाएगा, किसी ने ऐसा सोचा भी नहीं था। और कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि हमने उन्हें वोट नहीं दिया तो वो जीत कैसे गए।